हाय गाइस, वेलकम टू यम करी एंड आई एम प्रज्ञा। आज मैं बनाने जा रही हूँ मोस्ट रिक्वेस्टेड रेसिपी विच इज़ काढ़ा रेसिपी। ये काढ़ा रेसिपी आपकी सर्दी खांसी को एकदम गायब कर देगी और आपकी इम्यूनिटी को बहुत बढ़ा देगी। इस काढ़ा रेसिपी को बनाने के लिए मैंने इम्यूनिटी बूस्टर्स यूज़ किए हैं, जैसे कि गिलोय और मुलेठी। और इस काढ़े को बनाना बहुत सिंपल है, तो चलिए बनाते हैं। काढ़ा बनाने के लिए एक पैन में 4 कप पानी गर्म करें। अब उसमें तेज पत्ता, थोड़ी सी काली मिर्च, एक दालचीनी, एक चक्रफूल, 5 लौंग और मुट्ठी भर तुलसी डालें। इसमें थोड़ा सा अदरक घिस के डालें। अब 1 टीस्पून मुलेठी पाउडर और ½ टीस्पून गिलोय पाउडर डालें। इसको अच्छे से मिला दें और 5 मिनट हाई हीट पर बॉईल करें। इस काढ़े में यूज़ हुई सारी चीज़ें खराब गला और सर्दी में भी आराम देती हैं। अब गैस को बंद कर दें। इसमें 1 टीस्पून शहद डालें और अच्छे से मिला दें। अब इसे छान लें और आपका काढ़ा तैयार है। जैसा कि आपने देखा कि इस काढ़े को बनाना बहुत ही इजी है। आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक, कॉमेंट एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स and do take care of yourself and your family. And I'll see you soon in the next video. Bye.